हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है भावना एंड वेलकम टू माय चैनल बीइंग वुमन। जब भी घर में किसी को सर्दी खांसी होती है और खासकर बच्चों को, तो हमें मन में पहला सवाल यही आता है कि हम उन्हें ऐसे में क्या खाने पीने के लिए दे सकते हैं और क्या नहीं। इस वीडियो में मैंने पर्टिकुलरली ऐसे ही फूड आइटम्स की लिस्ट शेयर की है जिसके बारे में हमें डाउट होता है कि ये सर्दी खांसी में देनी चाहिए या नहीं, और कुछ ऐसे मिथ्स भी चले आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, सर्दी खांसी तो साइड में रखो, थोड़ी सी ठंड स्टार्ट हो जाए तभी से लोग बोलने लगते हैं कि बनाना तो खाना ही नहीं चाहिए वरना सर्दी हो जाएगी। तो क्या ये ऐसे सभी मिथ्स सही है या नहीं, वो सभी भी इस वीडियो में क्लियर किया है। पर यहाँ पे एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगी कि इसमें जो भी व्यूज मैंने शेयर किए हैं मेरे खुद के एक्सपीरियंस से किए हैं। मेरा भी 2 साल का बच्चा है, तो मुझे भी हर बार डाउट होता रहता था, तो मैं घर के बड़ों को पूछती रहती थी और ज्यादा कंफर्म होने के लिए मैं उसके डॉक्टर को ही पूछ लेती थी, लिस्ट लेके जाती थी जब भी जाते थे, तो कि ये खाने के लिए दे सकते हैं या नहीं, वो खाने के लिए दे सकते हैं या नहीं। बी फ्री, टेंशन मत लीजिए। पर फिर भी अगर आपको डाउट होता है तो पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए और उसके बाद में कोई भी चीज फॉलो कीजिए। और इसके अलावा कुछ ऐसी 5 बातें हैं जो आपको फॉलो करनी ही चाहिए जब भी घर में कोई बीमार हो, चाहे छोटा बच्चा या घर का कोई बड़ा, जिससे बीमारी जल्दी रिकवर हो जाएगी और ज्यादा बढ़ेगी भी नहीं, जो मैंने वीडियो के एंड में शेयर की है। तो मेक श्योर आप ये वीडियो पूरा देखिए। अब चलो फटाफट ये वीडियो स्टार्ट करते हैं क्योंकि लिस्ट बहुत लंबी है। बिल्कुल बेफिक्र होकर आप दूध दे सकते हैं सर्दी खांसी में। प्रिकॉशन ये रखना है कि थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, वार्म होना चाहिए। रिफाइंड शुगर नहीं डाल सकते क्योंकि उससे वैसे भी गला खराब होता है और सर्दी खांसी में तो ज्यादा खराब होगा। उसकी जगह पे स्वीट बनाने के लिए हनी डाल सकते हैं, रॉक शुगर डाल सकते हैं, खड़ी शक्कर जिसको बोलते हैं। और अगर अच्छा लगता है तो हल्दी डाल दीजिए, केसर डाल दीजिए, जिंजर पाउडर डाल दीजिए। उससे तो सर्दी खांसी मिटनी शुरू हो जाएगी। डेयरी प्रोडक्ट्स में दही बेचारी बहुत बदनाम है। सर्दी खांसी हुई नहीं कि दही दुश्मन बन जाती है, राइट? एक्चुअली ऐसा नहीं है। सर्दी खांसी में भी हम दही पीने के लिए दे सकते हैं। प्रिकॉशन ये रखना है कि ठंडी नहीं होनी चाहिए, मतलब कि रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए, और खट्टी नहीं होनी चाहिए, मतलब कि फ्रेश होनी चाहिए, एवरीडे बनानी चाहिए और वही खानी चाहिए। और डॉक्टर्स तो ये बोलते हैं कि सर्दी खांसी की वजह से जो लूज मोशन हो जाते हैं, डायरिया हो जाते हैं, उसके सामने दही फाइट करती है। तो इसको तो कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए, अवॉइड नहीं करना चाहिए। मैं तो पर्सनली मेरे बेटे को सर्दी खांसी हो जाए फिर भी दही पीने के लिए देती हूँ। ऑब्वियसली रूम टेम्परेचर वाली, फ्रेश वाली, खट्टी नहीं होनी चाहिए, और दोपहर के टाइम पे, रात को नहीं देती हूँ। और मुझे इसकी कुछ खराब इफेक्ट देखने को नहीं मिले अभी तक। छाछ बनती है दही में से, छाछ का भी ऐसा ही है। रूम टेम्परेचर वाली दो, खट्टी नहीं होनी चाहिए, और दोपहर के टाइम पे दो, रात को मत दो। पहले तो ये बता दो कि घी हम ऑब्वियसली खा सकते हैं, घर का बना ही होना चाहिए और एक्सेस अमाउंट में नहीं खाना है। और जहाँ पे डायरेक्टली लगता है जैसे कि रोटी हो गई, वहां पे थोड़ा कम लगाइए, क्योंकि अगर गले में खराश है तो घी जाके चिपकेगा अंदर। तो रोटियों में थोड़ा कम लगाइए, बाकी राइस में, फिर खिचड़ी में, उन सब में अच्छे से डाल के खा सकते हैं। और घी से तो यहाँ पे हम मसाज भी कर सकते हैं, थोड़ा सा गुनगुना घी कर लेना है, यहाँ पे मसाज कर सकते हैं, चेस्ट पे मसाज कर सकते हैं, जिससे म्यूकस पिघलता है। हाँ जी, तो इस फ्रूट और वेजिटेबल सेक्शन में ही हमें ज्यादा से ज्यादा डाउट होते हैं, राइट? तो चलो पहले ए फॉर एप्पल से स्टार्ट करते हैं। एप्पल हम नो डाउट खा सकते हैं, उससे म्यूकस बढ़ने का चांस बिल्कुल नहीं है। अब आता है बी फॉर बनाना, मोस्ट डाउटफुल। तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने जैसे बताया कि ठंड स्टार्ट होती है तभी से लोग बोलने लगते हैं कि बनाना नहीं खाना चाहिए वरना सर्दी हो जाएगी। तो भाई ऐसा कुछ नहीं होता है, बनाना खाने से सर्दी हो नहीं जाती। अगर आपको सर्दी हुई है तो बनाना थोड़ा कम मात्रा में खाना चाहिए। रोज के रोज एक पूरा बनाना खा जाए ऐसा नहीं करना चाहिए। एक वीक में 2-3 बार खाया तो चलता है, और शाम से पहले, मतलब 5 PM से पहले खाना चाहिए। और इसमें भी जो वो छोटे छोटे बनाना आता है ना, इलायची बनाना जिसको बोलते हैं, वो तो हम कितना भी फीवर हो गया हो, कितनी भी सर्दी खांसी हो गई हो, खा सकते हैं। उससे एक्चुअली म्यूकस पिघलता है, म्यूकस नीचे जाता है हमारे पेट में और फिर निकल जाता है। मैं पर्सनली भी खाती हूँ, अगर मुझे सर्दी खांसी हुई है तो मेरे बच्चे को भी देती हूँ, और उससे कुछ भी खराब सिचुएशन नहीं हो जाती, सो डोंट वरी। हाँ, तो ये सभी जो फूड आइटम्स है, ऑरेंज, कीवी, लेमन जूस, टमाटर, इन सभी में विटामिन सी भर भर के होता है। तो सर्दी खांसी हुई है या तो फीवर आ रहा है, आप डेफिनेटली ऐसे फ्रूट्स खा सकते हैं। विटामिन सी से सभी को पता ही है हमारी इम्यूनिटी बिल्ड होती है,
इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए हमें एक पावर मिलती है। तो इन सभी को कभी अवॉइड मत कीजिए, बेफिक्र होके खाइए। सेम फॉर गुआवा, जामफल। सर्दियों में ये आता ही इसीलिए, उसमें भी बहुत सारा विटामिन सी होता है, बहुत से मिनरल्स होते हैं, जिसकी वजह से हमारे यहाँ जो कंजेशन होता है सर्दी खांसी में वो अच्छे से क्लियर होता है। पोमोग्रेनेट मतलब अनार, नो डाउट सर्दी खांसी में खा सकते हैं। उसमें बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो सर्दी खांसी को फाइट करने में मदद करता है, इन्फेक्शन को फाइट करने में मदद करता है और हमारी इम्यूनिटी भी बहुत बूस्ट करता है। वेजिटेबल में मैंने सुना है लौकी के बारे में कि वो बहुत ठंडी होती है नेचर में, इसलिए उसको अवॉइड करना चाहिए जब सर्दी खांसी हो गई है तो। बात तो सही है क्योंकि गर्मियों में हमें उसका जूस बना के पीना चाहिए, पर जब सर्दी खांसी हो गई है तो जूस बना के मत पीजिए ऑब्वियसली, पर सब्जी बना के तो खा ही सकते हैं क्योंकि सब्जी में हम डालेंगे अदरक, लहसुन, मिर्ची, ये सब डालेंगे तो सर्दी खांसी में हेल्पफुल होगा, ना कि सर्दी खांसी और बढ़ा दे। अब यहाँ तक आपको लगेगा कि ये तो बोल रहे हैं कि सब कुछ खाना ही चाहिए, कुछ नहीं होता। नहीं, ऐसा नहीं है। मौसम्बी, ग्रेप्स, वाटरमेलन, कोकोनट वाटर, ये सब हम सर्दी खांसी में नहीं खा सकते क्योंकि उनका नेचर एक्चुअल में ठंडा है और लौकी की तरह हम उसकी सब्जी बना के तो खा नहीं सकते। सो यस, इन सभी को अवॉइड कीजिए। सर्दी खांसी हुई है तब तक मत खाइए, अदरवाइज एंजॉय कीजिए। कुकुम्बर मतलब खीरा, उसके बारे में कुछ लोग बोलते हैं कि खाना चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं नहीं खाना चाहिए। सो मैंने डॉक्टर से पूछा तो उन्होंने बताया कि यस, खा सकते हैं, फ्रिज का नहीं होना चाहिए और 5 PM से पहले खा लेना है, शाम से पहले खा लेना है। यस, गेहूं भी ठंडा होता है नेचर में, सो कुछ लोग बोलते हैं कि सर्दी खांसी में नहीं खाना चाहिए, उसकी जगह पे बाजरे की रोटी खानी चाहिए। अगर बच्चों की बात करूं तो खाएंगे क्या बाजरे की रोटी? नहीं ना, हम पहले से ही वही खाते आए हैं, गेहूं की रोटी और सब्जी। सर्दी खांसी हुई होती है, फीवर होता है तब भी खाते हैं, तो गेहूं की रोटी हम खिला सकते हैं बच्चों को, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इतनी भी ठंडी नहीं लग जाती कि हमारी सर्दी खांसी बहुत बढ़ जाए। रागी के बारे में भी मीथ चला है कि वो नेचर में बहुत ठंडी होती है, सो सर्दी खांसी में अवॉइड करनी चाहिए। सो मैंने डॉक्टर से ही पूछ लिया था और उन्होंने बताया कि नहीं, अगर आप हलवे में, रोटी में, उन सब में डाल के खिला रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे कुछ सर्दी खांसी बढ़ नहीं जाएगी। अब ये कैटेगरी ऐसी है कि इसको तो आपको टोटली अवॉइड ही करना चाहिए, मैं एकदम फोर्सफुली बोल रही हूँ। अगर सर्दी खांसी नहीं हुई है तो भी हमें रिफाइंड शुगर अवॉइड ही करनी चाहिए, पर अगर हो गई है तो टोटली नहीं खानी चाहिए। चॉकलेट्स भी नहीं खानी चाहिए, स्वीट्स जो बाहर मिलते हैं स्पेशली वो तो नहीं खाने चाहिए। फिर जैम, फ्रूट जैम, केचप, वो सब भी अवॉइड करना चाहिए। पर अगर कुछ स्वीट बनाना है तो हम रिफाइंड शुगर की जगह पे गुड़ यूज कर सकते हैं, मतलब जेगरी। फिर रॉक शुगर यूज कर सकते हैं, मतलब खड़ी शक्कर, और ऐसे भी खाने के लिए दे सकते हैं बच्चों को, बड़े भी खा सकते हैं। गुड़ से, खड़ी शक्कर से हमारा जो कंजेशन हो रहा है वो सभी क्लियर होगा। बहुत स्पाइसी और ऑयली फूड बाहर का और घर का भी, उसको भी अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी जो हमारा थ्रोट इरिटेटेड है उसको और ज्यादा इरिटेट करेगा। अब हमारी डाउटफुल फूड आइटम्स की लिस्ट खत्म हो गई है। आई थिंक मैंने सभी ऐसी चीजें कवर कर ली है, पर इसके अलावा अगर आपको कुछ ऐसी फूड आइटम के बारे में डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वहां पे आंसर कर दूंगी। पर इसके अलावा जो हमें 5 बातों का ध्यान रखना है जिससे हमारी बीमारी ज्यादा बढ़े ना और जल्द से जल्द रिकवर हो जाए, उसमें से फर्स्ट ये है कि जो भी फ्रूट या वेजिटेबल हमें खाना है वो सीजनल होना चाहिए और फ्रेश होना चाहिए, क्योंकि विदाउट सीजन का जो हम फ्रूट लाके खाते हैं वो कोल्ड स्टोरेज से आ रहा है, उसमें केमिकल्स लगे होते हैं, प्रिजर्वेटिव्स लगे होते हैं जो हमारे थ्रोट को इरिटेट करेंगे और जो इन्फेक्शन ऑलरेडी हो चुका है उसे भी बढ़ाएंगे। सेकेंड बात ये है कि ऐसे सभी जो फ्रूट्स हैं, बनाना, ग्रेप्स, पोमोग्रेनेट, जो थोड़े से हमें लगता है कि ठंडे लग सकते हैं, और या बोलूं तो सभी फ्रूट्स के लिए यही एप्लीकेबल होता है कि शाम के 6 बजे से पहले खा लेने चाहिए, तभी हमें वो ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट करेंगे और कुछ नुकसान नहीं करेंगे। थर्ड पॉइंट इज दही, दूध, छाछ, फ्रूट्स, ये सभी फ्रिज से निकल के तुरंत ही बीमार बच्चों या बड़ों को नहीं देना चाहिए। और मैं तो बोलूंगी कि स्पेशली बच्चों को कभी भी फ्रिज से निकाल के कोई भी चीज तुरंत ही नहीं देनी चाहिए, ठंडी नहीं देनी चाहिए, पहले से ही बाहर निकाल के रख देनी चाहिए, रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी देनी चाहिए। और अगर इमरजेंसी में देना ही है तो क्या कर सकते हैं कि गर्म पानी लीजिए और उसमें फ्रूट, दूध का गिलास, दही का बाउल जो भी है वो रख सकते हैं, 5 मिनट में गर्म हो जाएगा, उसके बाद दे दीजिए। फोर्थ पॉइंट हमारे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के बारे में है, वो सभी थोड़ा गरम गरम सर्व कीजिए, वार्म सर्व कीजिए, ताकि अगर उसमें घी भी डाला है तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी
और हमारा थ्रोट जो थोड़ा सा इरिटेटेड है उसको रिलीफ मिलेगा। और फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट जो आई थिंक मदर्स को अच्छा नहीं लगेगा बट यू शुड अप्लाई इट, जो है खाने की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दीजिए, क्योंकि बॉडी ऑलरेडी इन्फेक्शन से फाइट कर रही है, तो एपेटाइट थोड़ा कम हो जाता है, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो बड़ों को भी अच्छा नहीं लगता, बीमार होते हैं तो खाने के लिए ज्यादा, तो बच्चों को भी अच्छा नहीं लगेगा। तो जबरदस्ती मत कीजिए कि ये पूरा खत्म ही करना है, उनको जितना खाना है उतना खाने दीजिए और बाकी उनकी बॉडी को इन्फेक्शन से फाइट करने दीजिए। ऑन दिस नोट इस वीडियो को एंड करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में बताइएगा, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा ताकि उनके भी सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।